गुड मॉर्निंग सबका। और सुबह के 10:30 बज चुके हैं और हाँ, अभी हम सैया के एक पोल्ट्री फार्म की तरफ आए हैं जो बहुत बड़ा पोल्ट्री फार्म है, यानी बहुत बड़ा बिजनेस है। तो आज का जो टॉपिक होगा वो पोल्ट्री फार्म का होगा, जहाँ पे हम लोग कुछ चर्चा करेंगे और जानेंगे कि आज का पोल्ट्री फार्म आज का जो करेंटली जो बिजनेस है वो पोल्ट्री फार्म ही ज़्यादा क्यों करते हैं लोग और इसमें क्या क्या प्रॉफिट है। ये है ऑनर, इनसे Hi मिलते हैं। guys, this is Sayyid Amir Naseem. As you इनसे can मिलते हैं, behind of me, हिंदी में बोलो। हाँ पीछे दर्शक। है रॉयल एग्लेयर पोल्ट्री फार्म्स एंड फिश सीरीज। हाँ, इसमें क्या होता है और क्या क्या नहीं होता बताओ थोड़ा। इसमें सांप नहीं होता और मुर्गियां होती हैं। अच्छा, और क्या क्या होना चाहिए और क्या क्या अंडा कब देगी, क्या है, डिस्क्राइब करो थोड़ा पब्लिक एक्चुअली को। हमने लिए थे चिक्स, हमें मिले थे 2 घंटे के अंडे से निकले हुए, जो कि मिले थे 5 सितंबर को, और इनकी अंडों की डेट आएगी 5 जनवरी। हाँ। उसके बाद से ये 5 जनवरी के बाद से लगभग 15 जनवरी तक अंडा देना शुरू कर देंगे। यहाँ पे हैं 5,000 बच्चे, जो कि अब मुर्गियाँ हो चुकी हैं। 5,000 मुर्गियाँ, अगर डेली का 5,000 अंडा निकलता है तो 3 रुपए के हिसाब से 15,000 पर डे 3 रुपए इनकम। का अंडा, लेकिन अंडा तो 7 रुपए का मिल रहा है अभी। अभी मतलब 7 का मार्केटिंग फैक्ट्री रेट कम मिलेगा। अच्छा, 3 रुपए मिलता, सस्ता है। ओके। हाँ, तो मतलब अभी 2 महीने के करीब हैं प्रॉफिट मिलने में। अभी तो फ़िलहाल मुर्गी यहाँ छोटी है। और इसका सिस्टम क्या होता है थोड़ा बताएंगे, क्या होता है? सिस्टम हम दिखाना चाहेंगे। इंजेक्शन लगते हैं। इंजेक्शन पर डे पहले 3 दिन पे, 7 दिन पे, फिर 14 दिन पे, हम्म। फिर उसके बाद 52, 55, मतलब जैसे जैसे बच्चे बढ़ते रहते हैं वैसे वैसे इंजेक्शन लगते रहते हैं। अच्छा, मुर्गी को इतना खिला रहे हो, कम से कम खुश होके और पहले अंडा दे दे, नहीं हो सकता? भाई उम्र से पहले कोई अंडा नहीं दे सकता ना, ऐसा कैसे यार? उनकी एज होगी। और ये नीचे ये नीचे पाउंड है, ऊपर पोल्ट्री फार्म है, यहाँ पौंड पे है, मछली तालाब है, पोखरा है। हाँ, और ये देसी मुर्गी है ना? ये देसी मुर्गियों का प्लांट है हाँ, पूरा। मुर्गियाँ बड़ी खुश हैं। किसी की शादी है क्या मुर्गी में? खुश क्यों इतना? इनका काम होता है दिन भर खाना और करना, बस। बाकी अभी तो कुछ है नहीं। बाकी जो बड़ा प्लेटफॉर्म है, अरे बड़ी जो मुर्गियाँ हैं वो हम दिखाएंगे आपको। रॉयल चिक्स। As you can see in the cage, बहुत सारी मुर्गियाँ हैं जो कुछ ही दिनों में अंडे देने वाली हैं। मोबाइल बड़ा बताओ भाई, तालाब है। मुर्गियाँ बहुत खुश। मुर्गी हो। बैक कैमरा ये देखिए, ये ढाल के जैसा बैठनी है। बना है। हम्म, हम्म, यहाँ से मुर्गी अंडा देगी, यहाँ पे आके रुकेगा। ये दाने के लिए और ये पानी, वाटर सप्लाई सिस्टम है। हम्म, बहुत ही यूनिक है। लोग सोच में पड़ जाते हैं कि मुर्गियों का पानी आता कहाँ से है, हम्म। तो बनाया जाता है। और यहाँ पे देखिए डबल बेनिफिट है, दो फायदा है, यानी एक तीर से दो निशाना। मुर्गियाँ तो मुर्गी है और नीचे जो पॉन्ड है, तालाब है, वहाँ पे फिश भी है, मछली भी है। यानी कि यहाँ का जो चारा खाना वाना गिरेगा और जो भी गिरेगा वो मछलियों के पेट में जाएगा। तो ये डबल बेनिफिट है। मछलियाँ देखिए, मछलियाँ भी है इस पॉन्ड के अंदर उछल रही हैं। और ये सब काफ़ी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा पोल्ट्री फार्म है। कितनी मुर्गियाँ होंगी अराउंड? इसमें 3,000 है नीचे। टोटल नीचे 3,000, 2,000, 5,000 बच्चे। 5,000, यानी इनसे यहाँ से ज़्यादा हैं। ज़्यादा तो ये लग रहे हैं यार, नीचे वाले नहीं लग रहे, ये बीमार नीचे वाले है। 2,000 है, 3,000। कुछ मुर्गियाँ देखो सिक हैं, सिक मतलब ठंडी वंडी लग गई है उनको। बीमार है, जो इंजेक्शन से बढ़ जाते हैं, पैर कमजोर हो जाते हैं, उनकी भी दवाएं चल रही हैं। उनके लिए स्पेशली डॉक्टर है, आज नहीं आया है लेकिन स्पेशली डॉक्टर है। उसने कौन सा कोर्स किया वो नहीं पता, कोई किया होगा, मगर और उसको हम भी करके बैठते हैं। कौन सा? बीडीपी ड्यूटी नहीं है उसका। इंफ्रास्ट्रक्चर, ये कौन सा कोर्स है? हाँ। तो सब काफ़ी चीज़ें आपने देखी मुर्गियों के बारे में। मेरा ऑफिस दिखाओ भाई। ये ऑफिस है,
ये ऑनर का ऑफिस है। ऑनर यहाँ पे एंटरटेनमेंट करते हैं, टीवी देखते हैं, बेड है, सारी चीज़ें अवेलेबल है यहाँ पे जो स्पेशली वॉच। डेली लाइफ के लिए ज़रूरी होता है। वॉच काफ़ी इनोवेटिव है, काफ़ी अलग है, जो दीवार पे लगी हुई है, स्टिक की गई है और टाइम भी परफेक्ट बताती है। बहुत बढ़िया। मूवी भी देखो चल रही है। हाँ, भोजपुरी चलल बा, भोजपुरी। और पानी की सप्लाई यहाँ से होती है, सबमर्सिबल, इट्स कॉल्ड सबमर्सिबल। यहाँ से पानी जाता है, फिल्टर होता है, पानी मतलब चेंज भी होता है ना, चेंज होता है, गंदा पानी जाता है। और स्मेल भी भगाने के लिए काफ़ी कुछ किया जाता है। 16 एग्जॉस्ट फैन लगे हैं नीचे। और यहाँ से दूर दूर सब खेती खेत है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, फार्म रेडी होने में टाइम लगेगा थोड़ा, पीछे चालू कुछ भी नहीं है। कौन खोलने वाला है? मेरा ही है। ये देखो, दूर दूर तक कुछ नहीं है, न बंदा न बंदे नहीं, की ये होता है जात। क्योंकि ये मतलब थोड़ा हाँ। रेजिडेंशियल एरिया से दूर बनाना पड़ता है, स्मेल प्रॉब्लम। और मेन चीज़ होता है इसमें और एक बैक्टीरिया चीज़ बहुत और होता आपको नहीं पता, वहाँ पे सीसीटीवी भी है जो हर एक नज़र को कैप्चर करता है, आने वाली बिल्ली और बिल्लियों को और इंसानों को। तो पूरा दिन कैमरे की नज़र में रहते हैं हम। है। बाकी के लिए इंजॉय एंजॉय, एंटरटेनमेंट, फुल ऑफ एंटरटेनमेंट, मज़ा। बिजनेस और एंटरटेनमेंट दोनों साथ में। चलो आज के लिए इतना ही, जब तक के लिए अगली बार मिलते हैं। मंजर और सैयद आमिर नसीम, चलो बाय, गुड डे।